अच्छा जी, अब अगर आपको फ्लू है तो बड़ा इजी टोटके है, मैं फिर भी बोल रही हूँ कि घर में ये सब चीज़ें हमारे होती हैं। ठीक है। अच्छा, बस सुस्ती थोड़ी हाँ, हमें सुस्ती है कम थोड़ी करनी सी। पड़ेगी और एक्टिव हाँ, होना बिल्कुल। पड़ेगा। आपके घर में पुदीना है, ठीक है ना, एक होता है पुदीना, ड्राई पुदीना, ठीक है। आप वो लेंगे, उसका 1 चम्मच लेके 1 कप पानी में डाल के बॉइल कर लें। ये बच्चों के लिए भी है, इजी, ठीक है। ये डब्बे में मिलता है ड्राई पुदीना? ड्राई पुदीना या पंसार से? पंसार की दुकान से भी मिल जाता है, और आम दुकान से, जो आपका किराने की दुकान होती है ना, वहाँ से भी मिल जाता अच्छा, है। एक तो सब्जी वाला पुदीना होता है जो हम लेके आते हैं अक्सर, वो एक गुच्छा सा होता है। हाँ, गुच्छा वो डालना है? वो नहीं, ये व्हाइट कलर का होता है, ये ड्राई मिल जाता ये है। ड्राई है। हाँ, ये पंसार की दुकान से भी मिलता है आजकल, तो आपको हर दुकान, मतलब वो जो वैसे भी मिल जाता है। अच्छा, ये भी है, कई लोगों को उसकी स्मेल से एलर्जी होती है, ठीक है। तो वो उसके लिए क्या उसे करना है कि उसने ये यूज़ नहीं करना। बच्चे हैं, छोटे बच्चों के लिए सबसे बेहतरीन जो चीज़ है ना, सुबह निहार मुँह शहद, शहद का कुरान में भी जिक्र है, वो अल्लाह ताला ने भी शहद में शफा रखी हुई है। अब लेकिन ये कितने छोटे बच्चों के लिए, क्योंकि कहते हैं कि 1 साल तक बच्चे को हनी नहीं देना। हाँ, अब ये आप 6 साल तक के बच्चों को देखिए, हनी आप ज़्यादा मिकदार में नहीं दे सकते। पहले तो मैंने वही बोला ना कि हम लोग सब कुछ साइंस पे डिपेंड करने लग पड़े हैं। अगर हम साइंस से, हाँ देखिए बच्चे को पैदा होते ही देखिए, मैं अब साइंस की गलतियाँ निकालूं तो फिर इतनी मिस्टेक है कि वो फिर आप वो गड़बड़ हो जाएगी, लिस्ट बन जाएगी और वो भी गलत हो जाएगा। मतलब मैं साइंस को डिनाई नहीं करी कि वो नहीं है, वो है। और मैं इंग्लिश नहीं बोलूंगी क्योंकि इन्होंने बोला कि हाँ कि कोई लफ्ज़ ना पकड़ा जाए, ठीक है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जो छोटी छोटी चीज़ है ना, देखिए शहद में शफा है, अगर कुरान में जो चीज़ लिखी गई है तो इसका मतलब हमारे लिए लास्ट बात है, उसके आगे या पीछे कोई बात नहीं हो सकती। आप उसको, अगर खांसी पुरानी हो, ये छोटे बच्चे की हो, और ये थोड़ा मुश्किल है कि आपने लहसुन लेना है, उसकी 7-8 तूड़ियाँ लेके ना, वो आपने तवे पे उसे जलाना है, घी में फ्राई नहीं करना, उसको जलाना है। अब वो कोयले वाला ज़माना नहीं है, तो इसलिए मैं कोयले वाला कोई टोटका नहीं बता रही कि वो कोयले का बोलूँगी तो हर माँ के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। पहले वो कोयले कहाँ से लाएगी, और फिर घर सबके किचन अंदर होते हैं, बाहर तो किचन ओपन एयर किचन खत्म हो चुके हैं। तो अब वो तवे पे उसको बिल्कुल बिल्कुल जला देना है, ठीक है। उसको चम्मच साथ साथ हिलाते रहना है, तवे पे करना है, वो बिल्कुल जल। मैं नेक्स्ट टाइम चाहूँगी कि हम यहाँ पे करके भी दिखाएं, क्योंकि मेरे को लगता है कि खाली बताने से ना वो चीज़ को भी मजा नहीं आता, और वो उस तरह वो चीज़ नहीं बनती। तवे का भी कहना चाहूंगी कि 2 तरह के तवे हैं आजकल। हाँ बिल्कुल, ठीक है। एक है नॉन स्टिक पैन और एक वो देसी जो हमारे। आप नॉन स्टिक पे भी करें या नॉन स्टिक पे ज्यादा अच्छा हो जाएगा। अच्छा, ठीक है, ठीक है ना। और देसी पे भी करना चाहे तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। अब उस पर आपने उसको जला देना, बिल्कुल वो जले, फिर उसे थोड़ी ठंडा करना है, ठीक है। वो ठंडा हो जाए, फिर उसे चट्टू वट्टे में, नथिंग ग्राइंडर मशीन, चट्टू वट्टा, हाँ वो मैंने पिछली बार भी बोला था कि मेरे को चट्टू वट्टे में वो एक टच आ जाता है उसका ना, और उसका टेस्ट डिफरेंट हो जाता है। ग्राइंडर मशीन में जब वो इलेक्ट्रिक होता है, और मेरे को थोड़ा सा डाउट होता है कि सारा उसका मजा या उसका टेस्ट खत्म हो जाएगा। ठीक हो गया। तो कुछ चीजें अब हम देखिए, ये जो अगर देसी चीज बना रहे हैं ना, तो उसको प्रॉपर देसी तरीके से, और तीन चीजों में हम आसानी की आदी हो चुके हैं ना, कि ग्राइंडर मशीन है, ठक बटन दबाया, ठक गया, तो वो आसानी की आदत है। मगर कुछ चीज़ों के लिए एक दफ़ा बनाना है आपने, और पूरा साल आपने इसे यूज़ करना है, 6 महीने यूज़ करना है, वो आपको टेंशन खत्म हो जाएगी। आप वो ड्राई हो जाएगा तो फिर आपने उसे चट्टू बट्टे में उसको बिल्कुल पीसना, वो पाउडर बन जाएगा, जिस तरह थोड़ा सा रेतला सा होगा, पाउडर बन जाएगा। इतना उसे जलाना है कि वो बिल्कुल जल जाएंगे, हाँ बिल्कुल जले, वो कच्चे नहीं अंदर रहने चाहिए कि वो अंदर से नरम है। उसे पाउडर बना लिया आपने, उसको एक बॉटल में, एक जार में, शीशे के जार में, टाइट जार में से रख लेना है। आपने जब यूज़ करना है, हाफ चम्मच शहद और हाफ चम्मच इसे लेके इसे मिक्सअप करना है। एक दिन में 2 दफ़ा, मतलब सुबह निहार मुँह आपने लेना और रात को सोते हुए लेना है। बच्चे को आपने सिर्फ ये 6 साल तक के बच्चे के लिए आपने फिंगर के साथ टच करके, जितना फिंगर पे लगता है उससे जुबान पे चटाना है, ठीक है। और जितनी भी खवातीन देख रही हैं, प्लीज हाथ धो के पहले हाँ, अपने हाथ धोने हैं, उसके बाद अपने बिल्कुल बिल्कुल, वो तो फर्स्ट आइटम है। अब ये नहीं कि किचन में कुछ और काम करते करते साथ आके काटते काटते वो बच्चा बन जाएगा। चल बच्चे, बिल्कुल। ये अगर आपकी 40 साल पुरानी भी खांसी है ना, तो ये उसको भी परफेक्ट करती है।